कब्र में रिकॉर्ड हुई कुछ ऐसी खौफनाक आवाज जिसे सुनते ही आपकी फट के चार हो जाएगी। नंबर 1, इस वीडियो में देखो जिसमें ये सिक्योरिटी गार्ड लोग जैसे ही कब्रिस्तान के अंदर जाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर एक खौफनाक आवाज सुनाई देता है और वो सुनते ही इनकी भी फट के हाथ में आ जाती है। और अब लास्ट वाली वीडियो की आवाज मुझे पर्सनली बहुत डरावनी लगी, पर उसे सुनने से पहले अगर आप भी मानते हो कि सबसे खौफनाक अजाब कब्र में होगा तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो इस बात को मानता हो, ना मानने वाले नहीं। नंबर 2, इस वीडियो में कब्र से आती हुई आवाज को सुनो और कॉमेंट्स बताओ कि आपको ये नॉर्मल लगी या फनी या फिर स्कैरी।